यहाँ पे कुछ गुज्जर लोग रहते हैं और पशुपालन का कार्य उनके द्वारा किया जाता है। तो यहाँ पे काफ़ी कुछ है उनके लिए। लक्ष्मण सिद्ध में बहुत सारी भैंसें आप देख सकते हैं। गौ माता के पीछे आप देख सकते हैं कि ये तमाम भैंसे आपको नजर आ रही हैं। यहाँ पर जंगल होने के कारण इनको घास की कमी नहीं है। और ये लक्ष्मण सिद्ध है दोस्तों, और लक्ष्मण सिद्ध में यहाँ पे कुछ गुज्जर लोग हैं जिनके द्वारा पशुपालन किया जाता है।